कई लोगों को घुटना मोड़ते टाइम और सीधा करते टाइम घुटने में से कट कट की आवाज आती है। शायद मेनिस्कस टियर हो सकता है आपके घुटने के अंदर। तो उसको फिक्स करने के लिए, वो कट कट की आवाज को बंद करने के लिए सिंपल एक्सरसाइज आती है, जो भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो आपको नी बेंडिंग करनी है। ये एक्सरसाइज आप अपने आप से भी कर सकते हो, ठीक है। तो नी बेंडिंग करो, स्ट्रेट करो। ये एक्सरसाइज आपको 15 टाइम्स करनी है, ठीक है। फिर आपको हिप फ्लेक्स करना है, अपना घुटना टाइट करके अपने पैर को ऊपर उठाने वाली एक्सरसाइज करनी है। ऊपर नीचे करना है आपको, ठीक है। ये वाली एक्सरसाइज करने के बाद आपको पैर को पूरा घुटना स्ट्रेट करके पैर को बाहर लेके आना है, फिर अंदर लेके जाना है, ठीक है। नेक्स्ट एक्सरसाइज में आपको क्लॉकवाइज अपना पैर पूरा घुमाना है, घुटना टाइट करके, ठीक है। फिर एंटी क्लॉकवाइज आपको घुमाना है। ये एक्सरसाइज आपको 15 टाइम्स करनी है। ये रोजाना 2 बार आपको करनी है, ठीक है। 15 दिन तक भी आप करोगे तो आपकी कट की आवाज और घुटने का पेन कम हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको भी ये प्रॉब्लम है तो कमेंट करके बताओ, और हेल्पफुल लगी हो ये वीडियो शेयर जरूर करिएगा।